Hello everyone, welcome back to my channel. It's me Pallavi Kaushal here, and here just I am filling down Indigo's cabin crew online test form, and then I wanted to create complete video like exactly what I did for giving this interview from starting to end. And after that I started filling this form. Firstly, I had to convert my all images into PDF form. That was really very big task for me because few days ago I reset my phone and there was no PDF in document form, and I filled all the mandatory things what I had to do that, and then I was about to submit my this form, and also it took me more than 30 minutes. I was completely tired when I was about to fill this form, so I could not get the access to submit button, and then I was trying to find it but I couldn't get. And after that I thought let's try from laptop, and when I tried to do it from laptop in the first attempt I was able to submit it, but I wasted my 30 minutes and where I wanted to prepare myself for this interview. No issue, everything happened very well, and after that I got this congrats mail that you have access to do that. And after that I started getting ready for my interview. As you can see here, when I got ready totally I wanted to create some small video, and I was making, and when my sister was watching me and she was saying like, Pallavi, it has been more than 3 to 4 months since you did not give your any cabin crew interview. I was okay, and you can see here my online test has started. I started taking my interview test, and also can see that I'm not recording my voice, I'm not recording my video for submitting here because all the questions were MCQ. And here you can see that I have submitted. So hello everyone, welcome back to my channel. It's me Pallavi Kaushal here. I hope you all are doing really well. ऑनलाइन टेस्ट दिया हुआ है इंडिगो का कैबिन क्रू की पोजीशन के लिए, जो कि ऑनलाइन कैसे यहाँ पे मैंने फॉर्म फिलअप किया हुआ है और मेरा टेस्ट कैसा रहा है। अभी मैं आगे वीडियो में जो बात करने वाली हूँ कि कैसे क्वेश्चंस पूछे गए थे, मेरा एक्सपीरियंस कैसा रहा है और किस टाइप के क्वेश्चंस थे। क्या मतलब मुझे बोलना, आपने जैसे देखा होगा कि मैंने कुछ तो बोला ही नहीं है, ठीक है। मैंने स्टार्ट करने से पहले मैंने सोचा था, जैसे कि मैंने इंडिगो में तो मेरा ये फर्स्ट अटेम्प्ट था ऑनलाइन टेस्ट का। इससे पहले भी मैंने ऑनलाइन इंटरव्यूज़ दिए हुए हैं, जहाँ पे अगर आप ऑनलाइन टेस्ट अटेंड करते हो तो वहाँ पे ना आपको कुछ क्वेश्चंस दे दिए जाते हैं, जैसे कि लेट्स सपोज इंट्रोड्यूस योरसेल्फ एंड व्हाई डू यू वांट टू जॉइन आवर कंपनी, कि ऐसे अगर क्वेश्चंस पूछ लिए जाते हैं तो आपको सिर्फ 1 मिनट या फिर मोर देन दैट का वो आपको रिकॉर्ड करके सबमिट करना होता है, और वहाँ पे आपको 2 and 3 अटेम्प्ट्स भी मिलते हैं अगर कहीं पे आप मिस्टेक कर देते हो। आई थॉट कि हाँ ये भी इंटरव्यू सेम ही होगा, कुछ ज़्यादा डिफरेंस नहीं होगा। मैंने कुछ ज़्यादा इसमें पढ़ा भी नहीं था कि कोई मतलब किस टाइप के क्वेश्चंस पूछने वाले हैं, इसमें MCQ क्वेश्चन होंगे या फिर नॉर्मल मुझे अपना खुद बोल के उसको रिकॉर्ड करके सबमिट करना। आई डिड नॉट वांट टू गिव द इंडिगो इंटरव्यू, बट व्हेन आई गॉट फ्यू कमेंट्स ऑन माय यूट्यूब चैनल लाइक यू शुड अटेंड एंड यू शुड शेयर योर ओन एक्सपीरियंस ऑन इट, सो आई थॉट येस आई शुड मेक अ वीडियो ऑन इट, सो दैट्स व्हाई आई हैव गिवन माई इंटरव्यू एंड लेट्स टेक अ व्यू ऑन इट कि क्या क्वेश्चंस पूछे गए हैं और मेरा खुद का क्या एक्सपीरियंस रहा इसके साथ में। वो सारी चीज़ें आज हम देखने वाले हैं इस वीडियो में। अगर मैं पहले क्वेश्चन की बात करूँ तो पहला क्वेश्चन तो बहुत ही अच्छा उन्होंने दिया था, ऑल ओवर द क्वेश्चन अच्छे थे। अगर आपकी थोड़ी सी मैथ कमज़ोर है या फिर आपकी रीजनिंग कमज़ोर है तो बिल्कुल आप तो थोड़ा सा मतलब टेंशन में आ जाओगे, क्योंकि ये तो होता ही नहीं ना कि मतलब हमने जितना भी अभी तक ऑफलाइन इंटरव्यू दिया है इंडिगो का, कभी भी वहाँ पे अभी तक तो मेरे बेस पे मैथ क्वेश्चन या फिर रीजनिंग के इतने ज़्यादा मतलब क्वेश्चंस नहीं पूछे जाते। आपको ज़्यादा करके इंग्लिश या फिर ग्रामेटिकल एरर्स के ही ऐसे दिए जाते हैं, आपको कुछ टॉपिक्स दे दिया जाता है जिसमें आप बोलते हो। बट यहाँ पे जो फर्स्ट क्वेश्चन था वो था आपका यहाँ पे सिनोनिम्स की। सिनोनिम्स उन्होंने 3 से 4 क्वेश्चन ऐसे पूछे हुए थे, जैसे कि ब्रेव का उन्होंने पूछा हुआ था, डिलीशियस का पूछा था और एक का उन्होंने और पूछा था, बट अभी उतना ध्यान नहीं आ रहा। तो ये 3 क्वेश्चन उन्होंने पूछा था कि ये फर्स्ट, सेकेंड एंड थर्ड में कि सिनोनिम्स इसके सबके क्या होते हैं। एक चीज़ मैं बताऊँ, इस टेस्ट में ना मुझे कहीं भी ज़्यादा इंग्लिश उनकी दिखी ही नहीं है, कि मतलब उन्होंने बहुत ज़्यादा ग्रामर के क्वेश्चन कुछ पूछे ही नहीं थे। 2 से 3 क्वेश्चन इंग्लिश के थे, जो कि फर्स्ट क्वेश्चन उनका था उसमें से कि आपको सब्जेक्ट, वर्ब एंड एग्रीमेंट इस सेंटेंस में करेक्ट करना है, ठीक है। कुछ यहाँ पे मतलब
वर्डिंग को आगे पीछे करके उसमें सेट कर दिया गया था, तो वो सेंटेंस को आपको बस करेक्ट करना था। एग्जाम्पल दूँ आपको, यहाँ पे फर्स्ट वाले तो सब्जेक्ट वर्ब एंड एग्रीमेंट था, ठीक है। अगर सेकंड वाले में यहाँ पे कुछ ग्रामेटिकल एरर थे, जब वो जो क्वेश्चन था इसका था प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का था। जैसे क्वेश्चन मुझे हल्का सा याद है कि यहाँ पे क्या था, द डॉग बार्क्स और द डॉग्स बार्क, कुछ ऐसे करके था कि आपका यहाँ पे एस लगाते हो या नहीं लगाते। प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का ही आपका यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है। एंड जो नेक्स्ट क्वेश्चन था वहाँ पे आ जाते हैं आपके मैथ के क्वेश्चन और रीजनिंग के क्वेश्चन। यहाँ से आपके प्लस माइनस डिवाइड एंड परसेंटेज भी निकालने आपसे पूछा गया था, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन थे। और अगर मैं एक आइडिया दूँ कि जैसे आप एक क्वेश्चन था कि आपको यहाँ पे प्लस करके बताना है, एक में आपको डिवाइड करके बताना था, एक का मुझे परसेंट निकालना था, ठीक है। और जो एक और भी क्वेश्चन था कि एक कार्डबोर्ड है जिसमें 20 to 25 बिस्किट्स के पैकेट हैं, ठीक है। हर एक बिस्किट में 5 to 6 बिस्किट्स है, तो पूरे जो एक कार्डबोर्ड है 20 to 25 पैकेट्स है, उस पूरे पैकेट में कितने बिस्किट्स होंगे। तो ये आपको क्वेश्चन एक था। और एक रीजनिंग का आपको ऐसा था कि 2010, 2012 एंड 2013 में कुछ नंबर ऑफ पीपल हैं जो कि दिल्ली के लिए फ्लाई करते हैं, और 3 साल बाद कितने मेंबर दिल्ली पहुंचते हैं, कुछ ऐसा ही करके। एग्जैक्टली शायद मैं करेक्ट नहीं हूँ क्वेश्चन में, बट कुछ ऐसा ही क्वेश्चन उन्होंने पूछा था रीजनिंग में, ठीक है। तो रीजनिंग के भी क्वेश्चन पूछे हुए थे। अगर रीजनिंग और मैथ में आप बहुत अच्छे हो तो यू आर गुड टू गो फॉर दिस इंटरव्यू। बट अगर आपकी थोड़ी सी रीजनिंग नहीं अच्छी है या मैथ नहीं अच्छी है, मैथ के तो बिल्कुल भी उन्होंने डिफिकल्ट नहीं पूछे थे, जो कि हो गया था बहुत ईजी से। बट अगर रीजनिंग में अगर प्रॉब्लम है तो बिल्कुल थोड़ा सा इशू हो जाएगा। फिर कुछ अनाउंसमेंट के भी क्वेश्चन पूछे गए थे कि एक कैबिन अटेंडेंट जो होती है, जैसे फ्लाइट डिले हो रही है तो वो अनाउंसमेंट कैसे करती है हमारे कस्टमर के लिए, ठीक है। अगर कस्टमर कुछ यहाँ पे हेल्प के लिए बोल रहा है तो आप उससे पूछोगे कैसे कि लाइक हाउ मे आई हेल्प यू, दैट कुड आई हेल्प यू फॉर व्हाट वुड यू लाइक टू टेक, ठीक है। लाइक कि आप कस्टमर को कुछ पूछ रहे हो तो किस मैनर में पूछोगी, वो आपको करेक्ट सेंटेंस वहाँ पे बताना था, ठीक है। और अगर एक क्वेश्चन तो मुझे कि करेक्टली याद है, यहाँ पे कई क्वेश्चन हैं जो कि मैंने आपको बताया, ऐसे ही एग्जैक्टली क्वेश्चन भी पूछे गए हुए थे। यहाँ पे पूछा गया था कि इसका मीनिंग क्या होगा, इसका मीन क्या होगा आपका कैरी ऑन लगेज, कि ऑलमोस्ट आपको क्वेश्चंस कवर कर दिए हैं। कि जैसे अनाउंसमेंट की आपके क्वेश्चन पूछे गए थे कि अगर फ्लाइट डिले होती है तब आप कैसे उसको अनाउंस करोगे, कि फ्लाइट टेक ऑफ करने वाली है तब आप यहाँ पे कस्टमर को कैसे इन्फॉर्म करोगे, या फिर कोई भी प्रॉब्लम हो रही है तब आप कस्टमर को कैसे इन्फॉर्म करोगे, कि अनाउंसमेंट आप एग्जैक्टली कैसे करते हो फ्लाइट में। तो वो सारे सिचुएशन बेस्ड आपको क्वेश्चन दिए गए हुए थे। अगर आपको कोई भी आपसे हेल्प मांग रहा है तो आप उससे कैसे पूछोगे कि हाँ कि आपको हेल्प की मतलब नीड है या फिर कैसी है, तो वहाँ पे कुछ ऑप्शंस दिए रहते हैं, उसमें से आपको चूज करना रहता है, ठीक है। तो यही सारे क्वेश्चंस पूछे गए हुए थे। सो इफ आई टेल माई एक्सपीरियंस, टू बी वेरी ऑनेस्ट, दैट वॉज रियली गुड, बट आई डिड नॉट एक्सपेक्ट दिस टाइप ऑफ टेस्ट because earlier I have attended the online test and there were so many questions where I had recorded all the session and after that I submitted it, कि मुझे वो सारी चीज़ें मैंने सबमिट कर दी थी। It was my first interview where I did my MCQ question with lot of like math, reasoning and announcement question, grammar and synonyms, antonyms, ये सारी चीज़ें पूछे गए थे and it was my experience. So if you have also done with your interview, so please let me know like how was your experience and which type of question did you get in your interview. So in the comment please share your own experience and how did you like it, did you enjoy or not. Okay, so if you like this video, so please like, share, comment and do not forget to subscribe my channel. Bye bye everyone, I will meet you in the next video.